नमस्कार, मु प्रोफेसर डॉक्टर राजलक्ष्मी पाणिग्राही। आसतु जानिबा आज छोट पिलाटे कहीं घुंगुड़ी मारे राति रे। बहुत माँ बापा आसी कहती आज्ञा से मुँह खोलिकी राति सोची, आज्ञा से पाटी बंद करूनी, ता पाटर लाड़ गड़ुची। कहीं कौन पाई एमती हुए? पेरेंट्स माने बहुत एंग्शियस हो जाती, कौन पाई एमती हुए? आमर गला पछरे माने जमती अपन टॉन्सिल्स देखि पारुचंती सेमिति पूरा गला पछरे माने नाक आ पाटी मझिरे जो जगहटा थाए सेटा को नाजोफारिंग्स बोली कहती। से एरिया रे गोटे मांस बढ़ी के समस्तंकर थाए, समस्तंकर, दैट इज टर्म्ड एज एडिनॉइड्स, राइट। तो एबे कौन हुए से एडिनॉइड्सटा सबू छोट पिलांकर थाए टिल 14 to 16 years of age, and with age it regresses, but nowadays we are seeing कि adults रे भी सेटा किछि किछि लोकंकर रहउची दैट स्टेज। सेटा बहुत इंपोर्टेंट आज्ञा, सेटा आपणकर बॉडी को इम्यूनिटी दिए। तो कौन हुए समय समय से बहुत बड़ थाए, बहुत बड़ हेले कौन हुए तो सेटा ऑब्स्ट्रक्ट करे, सेटा नाक पाटी मझिरे रहिला तो सेटा एयर फ्लो ऑब्स्ट्रक्शन करे। एयर फ्लो जो पिलाटी राति शोईकी निश्वास नौची से दिन बेला कौन हुए से कॉन्शियसली पाटी टिके खोल दिए तो से निश्वासटा नहीं जाए। जो राति से पाटी बंद करके पूरा शोईकी पड़े से सी पाटी खोली पारे तो सी कौन करे नाक बाटू निश्वास जो निए निश्वास आउ नहीं पारे ना कहीं मांसटा बस पचर। तो सही कंडीशन से कौन करे तार आपे आपे पाटीटा खोली जाए। से पिला माने जेतले से मांसटा आउ बड़ हुए से माने दिन बेला भी पाटी खोलिकी निश्वास नियंती। तो तापर कौन हुए धीरे धीरे सेटा गोटे क्राउडेड टीथ हुए, एमती पिलांकर पाटी बाहरी थिबो, हाई आर्च्ड पैलेट हुए। ताको आमे आहुरी 4टा फीचर्स अच्छी आपन को कहले आपन बेसी भावित हेबे, ताको आमे एडिनॉइड फेसेस बोली कहू। से कंडीशन रे पिलाटे पसिले आमे पचार दो पिला को अरे डायग्नोसिस कौन कह तो सेटा हला एडिनॉइड फेसेस। किंतु आपण को पिला जदि स्नोर करुची आपण देखंतु जे कौन कौन से करुची एक्जाक्टली, पाटी बंद करके स्नोर करुची बा पाटी खोलिकी स्नोर करुची। एवं जदि से बेसी स्नोर करुची पाटी खोला करके रहुची राति रे सेथु उठी भी पड़ुची तो आपण को डाक्तर देखेबा निहाती दरकार एवं से मांसटा को बाहर कर देबा उचित। बट जदि पाटी बंद करुची धीरे धीरे स्नोर करुची तो यू कैन वेट से जो आपण को कहितली सलाइन नाजल ड्रॉप, सलाइन नाजल ड्रॉप राति रे देकी पिला को सुआंतु ताले कौन हुए जे जदियो मांसटा टिके बड़ थाए आमे सलाइन नाजल ड्रॉप देले नॉर्मल फिजियोलॉजिकल सिलियरी मोटिलिटी इज एनहांस्ड। जिते मोटिलिटी सिलियरी मोटिलिटी हम आपन जो नाकर सिक्रेशंस माने धीरे धीरे सेटा तल को चली जीवो आ ऑब्स्ट्रक्शन करबनी, नाक ऑब्स्ट्रक्शन हबो नाही, ताहले पिलाटी राति रे आराम रे सोई परिबो। किंतु जदि ना सलाइन नाजल ड्रॉप पकेबे साइड करिक पिलाटा को टिके सोएबे जदि ए सब कला परे भी सी स्नोर करुची ताहले डाक्तर पाखକୁ नेबे, से एक्सरे टे करिक देखिबे जे सतरे वन सिंपल एक्सरे इज मोर देन एनफ जे एडिनॉइड्सटा बढ़ी कि ना। जदि पिलाटी बड़ अच्छी एवं तथापि तार स्नोरिंग होची आमे समटाइम्स आमे वेट करूँ कहीं ना इट रिग्रेसेस 14 to 16 years रे रिग्रेस करे। बट बहुत छोट छुआ बहुत स्नोर करुची एडिनॉइड फेसेस अच्छी इन दैट केस वी शुड नॉट वेट बिकॉज तार राति रे स्नोर करुची आका चाका होकर उठी पड़ुची तो ऑक्सीजनेशन टू द ब्रेन इज डिक्रीज्ड। So the physiological compromisation of his intellectual activities may be there. In that condition आमे आदु वेट करू ना। बट आपण केवल छोटिया सलाइन टे देकी प्रथमे ट्राए करंतु सलाइन नाजल ड्रॉप देकी जदि न पारुचंती ताहले ही डाक्तर